ਸਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਪੜ ਪੜ ਗੱਡੀ ਲੱਦੀ ਹੈ ਪੜ ਪੜ ਭਰੀ ਹੈ ਸਾਥ। ਸੋ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਦੋ ਥਾਨਕਾਂ ਨੇ। ਸੋ ਟਕਸਾਲ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਇਹ ਸਲੋਕ ਸ਼ੇਖ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ ਮੁਕਤੀ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲੱਦ ਲਵੇ, ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਸਾਥਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਲੱਦ ਲਵੇ, ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮੁਕਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸੋ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਅਥਵਾ ਇਤਿਹਾਸ ਅਨੁਸਾਰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਪੰਡਿਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਇਆ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਉਚਾਰ ਸਕਦੇ ਮਹਾਰਾਜ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਪੰਡਿਤ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਜਿੱਤਦਾ ਹੋਇਆ ਨਾਲ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦੇ ਕਈ ਊਠ ਲੱਦੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੁਸਤਕਾਂ ਲੱਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹਾਰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ ਗ੍ਰੰਥ ਉਹ ਖੋਹ ਲੈਂਦਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਪਾਸ ਬਹੁਤ ਗ੍ਰੰਥ ਜਮ੍ਹਾਂ ਪਏ ਸੀ, ਪਰ ਚਿੱਤ ਉਹਦਾ ਮਾਇਆ ਵਿੱਚ ਗਲਤਾਨ ਸੀ। ਪਰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਵਿੱਦਿਆ ਦਾ ਅਭਿਮਾਨ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ, ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿਓ ਹਿਰਦੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆਵੇ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਫਿਰ ਚੁੱਕਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਜਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਲੈਣ ਦੀ ਚਾਹ ਹੈ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਹੈ, ਜਾ ਅਮਕੀ ਪਾ ਫਲਾਨੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਚਲਿਆ ਜਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਕੇ ਉਹ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਵੇਖਦਾ ਕਿ ਚਾਰ ਮਹਾਤਮਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬ੍ਰਹਮਾ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਸ਼ਿਵਜੀ ਅਤੇ ਇੰਦਰ। ਇਹਨਾਂ ਚੌਹਾਂ ਨੇ ਚਾਰੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿਓ। ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਸੁੰਦਰ ਮੰਦਰ 'ਚ ਬੈਠਾ, ਉੱਥੇ ਚਲਿਆ ਜਾ, ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇਵੇਗਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਅੱਗੇ ਤੁਰ ਪਿਆ। ਜਾਂਦਿਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਸੁੰਦਰ ਮੰਦਰ ਆ ਕੇ ਅੱਗੇ ਆਇਆ, ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਇੱਕ ਬੜੀ ਸੁੰਦਰ ਔਰਤ ਕਸੁੰਬੇ ਰੰਗ ਦੇ ਰੰਗੇ ਵਸਤਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਹਾਵ ਭਾਵ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਪੰਡਿਤ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀਵਾਨ ਸਮਝ ਕੇ ਸਿਰ ਨਵਾ ਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ। ਉਹ ਸੀ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਮਾਇਆ ਦਾ ਉਪਾਸ਼ਕ ਸੀ। ਮਾਇਆ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੁੱਤੀ ਲੈ ਕੇ ਪੰਡਿਤ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁੱਟਿਆ ਕਿ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵੱਸ ਨਾ ਚੱਲਿਆ। ਅਖੀਰ ਮਾਰ ਖਾ ਕੇ ਝੂਟਦਾ ਵਾਪਸ ਹਟ ਕੇ ਮਹਾਤਮਾ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ। ਇਹਦੀ ਭੈੜੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖ ਕੇ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਹੱਸ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਪੰਡਿਤ ਤੂੰ ਜਲਦੀ ਕਿਉਂ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ? ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਕਰ ਆਇਆ ਜਾਂ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ ਕੋਈ? ਸੋ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਪੰਡਿਤ ਨੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਅੱਥਰੂ ਆਕ ਭਰ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬੜੇ ਕਰੜੇ ਸੁਭਾਅ ਵਾਲੀ ਔਰਤ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਕੁੱਟਿਆ। ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਉਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਮਨ ਉਸੇ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਰਾਤ ਦਿਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਤ੍ਰਿਪਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹ ਮਾਇਆ ਹੀ ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਪੰਡਿਤ ਚਰਨਾਂ 'ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਬਖਸ਼ ਲਓ ਮਹਾਰਾਜ। ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕਤੀ ਦਾ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੂੰ ਭਟਕਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਹੋਰਨਾਂ 'ਚ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੇਰੀ ਕਲਿਆਣ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਨਾ ਹੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਜੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਅਡੋਲ ਸ਼ਰਧਾ ਧਾਰ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪੈ ਜਾ ਕੇ ਲੰਮਾ। ਫਿਰ ਪੰਡਿਤ ਮਹਾਤਮਾ ਜੀ ਪਾਸੋਂ ਆਗਿਆ ਲੈ ਕੇ ਦੌੜਦਾ ਦੌੜਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਸ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਮੱਥੇ ਲਾ ਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਲਓ, ਬਖਸ਼ ਲਓ, ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋ ਕੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ। ਜੇ ਸਾਰਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਸੰਗਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪ੍ਰਸੰਗ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਇਆ, ਉਤਰਾਧ 14 ਅਧਿਆਏ 'ਚ ਵੀ ਆਇਆ ਹੈ। ਉਹ ਕਥਾ ਆਪਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਸਾਰੀ। ਸੋ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ, ਪਹਿਲਾ ਭਾਵ ਅਰਥ, ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਗੱਡੀ ਲੱਦੀ ਹੈ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਭਰੀ ਹੈ ਸਾਥ। ਕਹਿੰਦੇ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲੱਦ ਲਏ, ਜਿੱਥੇ ਗੱਡੀਆਂ ਨਾ ਜਾਣ ਉੱਥੇ ਸਾਥਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਊਠ ਭਰ ਕੇ ਲੱਦ ਲਵੇ। ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਬੇੜੀ ਪਾਈ ਹੈ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਗੱਡੀ ਹੈ ਖਾਤ, ਜਿੱਥੇ ਊਠ ਨਾ ਜਾ ਸਕਣ ਨਦੀ ਤੋਂ ਪਾਰ ਹੋਣ ਸਮੇਂ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੇੜੀ 'ਚ ਪਾ ਲਵੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪੁਸਤਕਾਂ। ਜਦ ਗ੍ਰੰਥ ਪੁਰਾਣੇ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਖਾਤ ਹੁੰਦਾ ਟੋਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਟੋਏ 'ਚ ਫਿਰ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਪੋਥੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੱਬ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥ ਲਈ ਫਿਰਦਾ, ਜਦੋਂ ਪੁਰਾਣੇ ਹੋ ਜਾਣ। ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜੇਤੇ ਬਰਸ ਬਰਸ, ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜੇਤੇ ਮਾਸ, ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਸਾਲ ਜਿਉਂਦਾ ਚਾਹੇ ਉਨੇ ਸਾਲ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹੇ। ਸੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਮਹੀਨੇ ਹਨ ਚਾਹੇ ਉਨੇ ਮਹੀਨੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਰਹੇ, ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਰਹੇ। ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜੇਤੀ ਆਰ ਜਾ, ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜੇਤੇ ਸਾਸ, ਜਿੰਨੀ ਆਯੂ ਹੈ ਉਮਰ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਨਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹੇ, ਜਿੰਨੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਸਵਾਸ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਨਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹੇ। ਨਾਨਕ ਲੇਖੈ ਇੱਕ ਗੱਲ, ਹੋਰ ਹਉਮੈ ਚੱਖਣਾ ਝਾਖ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਕਥਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਇੱਕ ਨਾਮ ਜਪਣ ਰੂਪੀ ਗੱਲ ਲੇਖੇ 'ਚ ਹੈ, ਏਕਤਾ ਦੇ ਨਿਸ਼ਚੇ ਕਰਨੇ ਰੂਪੀ ਗੱਲ ਲੇਖੇ 'ਚ ਹੈ, ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਹੰਗਤਾ ਮਮਤਾ 'ਚ ਪੜ੍ਹਨੇ, ਸਭ ਗੱਲਾਂ ਝਾਖਾਂ ਹੀ ਮਾਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਇਸੇ ਕਰਕੇ
चंगा विद्वान अद्धा समा पुस्तक पढ़ता अद्धा समा बंदगी करता है। जेडे आम जी विद्वान ने 24 घंटे किताब ही फड़ी रखते फिर किताब चो तो कुछ नहीं निकलता। पढ़ना गुणना संसार की कार है इस करके कहते ने। फिर हौली हौली पढ़िया मूर्ख आखी है जिस लभ लोभ अहंकारा चलिया जाता है। महाराज कहने बूझा ना ही एक सुधाखर वो सगली झाख चखाई है। शुभ सिक्ख्या भरे महान पवित्र बचनों सुन के पंत को शांति आई तो गुरु साहब के चरणों धो के उन्हें अमृत पीता। इस प्रकार सो दूसरा जिहड़ा भाव है वह केवल पढ़न वालों वास्ते ही है। पढ़ पढ़ गड्डी लद्दी है, पढ़ पढ़ भरी है साथ। इन्ने ग्रंथ पढ़े जो पढ़ के ग्रंथां दीआं गड्डियां लद्द लवे। फिर इन्ने पढ़े जो पढ़ पढ़ के ग्रंथां दे हुंदे साथ ऊठ भर लवे। पढ़ पढ़ बेड़ी पाई है, पढ़ पढ़ गड्डी है खात। बेड़ियां भर ले पुराने ग्रंथां नूं टोए च दब दे। पढ़िया जेते बरस बरस, पढ़िया जेते मास। जिन्ने साल उह पढ़दा ही रहे, जिन्ने महीने उह पढ़दा ही रहे। पढ़िया जेती आरजा, पढ़िया जेते सास। जिन्नी उम्र आ वह भी पढ़ते ही रहे, जिन्नी सुस उन्ना चर पढ़ते ही रहे। पर महाराज कहने सारिया गल्ला वैसे ही है तो नानक लेखा एक गल होर होमै चखना चाख। कहते एक पढ़ने रूपी गल ही लेखे च होर हंगता पूर्व जो करतबा का करना वह सब गप्पा ही ने। पढ़ना की सीगा परमेश्वर का नाम। असल में जिहड़ा सचमुच की पढ़ाई से विद्या विचारी तो पर उपकारी। महाराज सच्चे पातशाह तां कहिंदे ने चाहिए पढ़े अल्प कह घनो बुद्ध शुद्ध परै सुधर मनो गुण अवगुण करबो अन करबो जाने सब की शुद्ध और धरबो पढ़न विखै गुण अह अनेकू सदगुण प्राप्त आदि बवेकू या ते पढ़न अह बहु नीका अनपढ़ रह अंध नित ही का। सो इस करके महाराज कहने सत्ती पहरी सत भला बहिया पढ़िया पास उत पाप पुन भी चारिया कूड़ै घटै रास। सो मैं जानते हो पढ़ दो भुलो। सो इस करके पढ़ना तो वैसे भला ही हुंदा पर महाराज कहने जो चंगे तरीके नाल पढ़े। सतगुरु महाराज सच्चे पातशाह फरमाउंदे ने जिवें पढ़ पढ़ गड्डी लद्दी है, पढ़ पढ़ भरी है साथ। महाराज कहने हुण जिवें कोई गड्डी लोड करनी है कहिंदे वह भी पढ़ने पढ़ाने नाल हुंदा। एक बोरी लद्दीगी, दो, दस, बीह, सौ, इस प्रकार उहदा नंबर होर सारा क्रियाकर्म संसार का पढ़ने नाल ही हुंदा। ठीक है, ऊठां दा भरना भी पढ़ने पढ़ावने नाल ही हुंदा। पढ़ पढ़ बेड़ी पाई है, पढ़ पढ़ गड़िया खाद। बेड़ी दरिया समुद्री जहाज भी जदों भरदे ने होर सारा काम पढ़ाइया नाल ही हुंदा। इंजीनियरिंग हुंदी जिहड़ी टोयां दा पूरना भी पढ़ने पढ़ाने करके ही हुंदा। जिन्ना भी संसार दे अंदर मशीनरी चलदी सारी ते पढ़िया जेते बरस बरस, पढ़िया जेते मास। जिन्ने कु महीने उन्हां बरसां दी याद पढ़ने पढ़ाने करके हुंदी क्योंकि पत्रियां कोई एवें नहीं बनदियां। इसे करके कहें पढ़न नाल ही पता लगदा किन्ने महीनिया का साल है। पढ़िया जेते मास, जिन्ने महीने उन्हां महीनिया की गिणती पढ़ने पढ़ाने नाल ही हुंदी है। पढ़न नाल ही पता लगदा कि आम 30 दिनां दा महीना गिणिया जांदा है। पर जे सूखम विचार अंदर जाइए देसी महीने अलग ने। चेत का महीना 30 दिनां दा हुंदा, जेठ का महीना 32 दिनां दा हुंदा, सावण का महीना 32 दिनां दा, अस्सू का महीना 30 दिनां दा, मगर का महीना 29 दिनां दा हुंदा। सो इस प्रकार माघ का महीना 30 दिनां दा। ये अलग अलग किस्म के फिर महीनों का ज्ञान हो जाता जीव नूं। इस प्रकार वैसाख का 31 दिन का, हाड़ का महीना 31 दिनां दा, भादों का महीना भी 31 दिनां दा, कत्तक का महीना 30 दिनां दा, पोह का महीना 29 दिनां दा, फगण का महीना 30 दिनां दा। इउं कुल 365 दिन बन जाते हैं सारे। फिर इस प्रकार अंग्रेजी महीनिया का सारियां नूं पता ही है। पढ़िया जेती आरजा, पढ़िया जेते सास। जिनी वस्ता इहदा पता भी पढ़न नाल ही लगता कि इन्ने साल इन्ने दिन का हो गया। सो जिन्ने शरीर विचों सवास निकलते इन्हों का ज्ञान भी पढ़न ते हुंदा है कि शरीर विचों रोज 24,000 सवास निकलते हैं। पर योगियों के समाधि लाने के कारण उन्ने समय में 21,624 सवास निकलते हैं। आम पुरशां दे भी किरिया के अनुसार सवास घट वध जांदे ने। महाराज ने यह सारिया चीज़ां दसिया भी गिणती मिणती पढ़ाई नाल ही पता लगदी। जिवें आम भी दसिया बैस्त 12 चलते 18 सोत चल है 30 मैथन करते 64 चल है क्यों ना भजें जगदीश। महाराज कहिंदे नानक लेखा एक गल होर होमै चखणा चाख। गुरु नानक देव जी फरमाउंदे एक पढ़ने रूपी गल ही लेखे च होर हंगता सहज जिहड़े कर्म करने सब गप्पां मारनियां ने। पर पढ़ना भी वह होवे जिहदे च पर उपकार होवे। पढ़ना भी होवे जिहड़ा बाणी पढ़नी है।
पढ़ना भी वह होगा जो मनुखता का भला करना। महला पहला लिख लिख पढ़िया तेता कढ़िया, नाम तो बिना जिन्ना लिख लिख के ग्रंथा पढ़िया उन्ना ही कढ़िया झूरदा, उन्ना ही बंधना च फस गया। पढ़न का फल है बंधना तो मुक्त होना, पर विचारा यह विचार तो बिना लोग ज्यों ज्यों पढ़ते त्यों त्यों होमे के बंधन च बन्ने जाते हैं। बहुत तीर्थ भव्या तेतो लव्या, जिन्ना क बहुते तीर्थों उत्ते फिरदा उन्ना क लव्या हुंदा, लऊ लऊ करदा, उन्ना की बोलदा मशेखियां मारदा। मैं उत्थे गया, मैं उत्थे गया, मेरे जिन्ना को नाता नहीं होना, मैं फलाने तीर्थां ते गया, कहिंदे उन्ना ही ज्यादा बोलदा। बहु भेख किया देही दुख दिया, ये जिन्ने को बहुते भेखां नूं धारण करदा उन्ना ही दुख दिंदा देही नूं, क्योंकि भेखी पुरश दे अंदर टिकाऊ नहीं हुंदा, कदे कोई कपड़े पा लैंदा कदे कोई कपड़े पा लैंदा। हुण फलानी मैं पा लैनी चीज, क्योंकि फलाना बड़ा भेख वधिया है, बाहरले भेख नाल अंदर शांति नहीं आउंदी। महाराज कहिंदे ने सौवे जीआ अपना किया, कहने जीव अपने किए हुए कर्मों का फल सहार, हुण तू जिहड़े किए हुए ने पिछले तू अपने, अन्न ना खाया साध गवाया। पखंडी लोग रोटी नहीं खाते, कहने महापुरुख खाते नहीं रोटी, जवान के स्वाद नहीं गवाता है। पर महाराज इन्हां चीज़ां नूं मानते नहीं हैं। सतगुरु कहिंदे छोड़ा अन्न करै पाखंड ना सुहागण ना रंड, जग मैं बगते दूधा धारी गुप्ती खावै बटका सारी। लोगों कहणगे असी बस खाते ही कुछ नहीं, तो जिवें हजूर साहब की पहला भी दस्या 2 किलो दुध दे विच पा के गिरियां पाईया काजू होर चीज़ा उबाली जानियां, जद एक गिलास रह जाना फिर पी लेना उन्हें। कदे संत रोटी नहीं खाते, जिन्हें इन्ना कुछ खा लिया उन्हें रोटी लोड़ ही नहीं पैंदी। बहुत दुख पाया दूजा पाया, द्वैष भा च ला के बंदे ने बहुत ही दुख पाया, ईरखा च आपे ही सड़ी जाता, दूजे ते उहदा कोई असर नहीं पैंदा, ये आप ही बैठा सड़ी जाता कल्ला ही। बस्तर ना पहरा ऐन इस कहर है, नांगा बस्तरां नूं पाउंदा ही नहीं, दिन रात ठंड नाल ही कहरा हुंदा झूरदा, दुख भोगना करदा। 1 रुपए की चादर ना लैनी, 10 रुपए की लकड़ा फूक देनियां, पर यह गल तो होंगी जो पिछले जन्म च बस्तर दान नहीं सी कीता, इस करके कपड़ा नहीं मिलिया इहनूं रब वल्लों। नगन फिरत जो पाईआ जोग, बन का मिर्ग मुक्त सब होग। मोन विगूता क्यों जागै गुरबिन सूता, मोन ने इहनूं खराब ही किया, चुप करके मोन रख के बैठा किसे नाल गल नहीं करता, अंदर अंदर खिजी जाता, स्लेट ते लिख लिख के दिंदा मैं मोनी हाँ। उस स्लेट पर लिखण का की फायदा, वह तो अंदरों तो बोले गया। कहने गुरां दे उपदेश लए तो बिना विद्या रूपी नहीं सुता है, इस तरह ज्ञान जागृत विच जागे। पाग उपे ताणा, पैरां विच उपे ताणा जोड़ा ना पैरिया, कहने पैरां नूं उपर ताण के पाव पुठा होकर लाऊं पिया। एक इलाके की बोली है पाग उपे ताणा, इस प्रकार उपे ताणा कट्ठा भी जोड़ा नहीं पाया पैरां विच। अपना किया कमाणा, अपने किए हुए कर्मों का फल कमाया भोगया। पिछले जन्म च किसी नूं फिर टंगिया सी ते हुण आप टंगिया, पिछले जन्म च जिहदी जुत्तियां चकदा सी लोकां दीआं, रब ने अगले जन्म च जुत्तियां ही नहीं दित्तियां, कह नंगे पैरी तुरिया फिर। इत्थे आल माल खाई सिर छाई पाई, घोरी मत वाले जिहड़े हुंदे उहनां आल हुंदा रज के ताजी जिहड़ी मल विस्ता खा ली, मल मूत्र ते शराब आदिक वरत के सिर पर प्रतख सुआह लांता रूपी सुआह पा ले, ये घोरियां दी इक दशा हुंदी, आम लोकां नूं पता वो गंदगी खाई जाते बैठे, कहते ये सिद्धि की प्राप्ति होंगी। महाराज कहने पता नहीं लोगों के दिमाग कहे जे हुए ने, रब का नाम छड़ के होर ही पासे तुरे फिरदे हैं। मूर्ख अंधा पाप गवाई, ये मूर्ख अन्ने अग्ञानी बंदे ने अपनी जिंदगी एवं गवा ली। बिण नावै किछ थाए ना पाई, नाम जपे बिना कोई करतब किया होया थां ही नहीं पैंदा, सफल नहीं हुंदा। करतब सफला करना पहला नाम। महाराज सच्चे पातशाह फरमाउंदे कलयुग में बहु कर्म कमाहे, ना रुत ना कर्म थाए पाहे, कलयुग में राम नाम है सार। सो कोई भेख धारण किया होया कबूल नहीं पैंदा इहदा। रहे बेबाणी मड़ी मसाणी, कहिंदे हुण बेबाण हुंदा उजाड़ा च रहे चाहे मड़ियां मसाणा च रहना करे, नाम जपे बगैर मुक्ति नहीं मिलती। कोई मड़ियां च बैठे समाधियां ला के मैं आखे सिद्ध करदा की करदा, मंत्र जंत्र करदा, मंत्र जंत्र जे करके फिर इत्थे ही भूत जिहा बन के तुरिया फिरदा रहिंदा, कल्याण तो होनी नहीं नाम तो बिना। अंध ना जाणै फिर पछताणी, पखंड कर्म होण करके इन्ना ज्ञानी जीव वाहिगुरू दा जाणदा ही नहीं। कर्मां दा फल भोगण वेले अंत नूं फिर पश्चाताप करदा,
ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਧੰਨ ਭਾਗ ਸਮਝੀਏ ਗੁਰਸਿੱਖ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਰਾਹ ਲਾਇਆ, ਚੰਗੇ ਰਸਤੇ ਚਲਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਭਟਕੀ ਹੋਈ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮੀ ਇੰਨੇ ਮਾੜੇ ਆ, ਮੜੀਆਂ ਮਸਾਣਾਂ 'ਚ ਫਿਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਸਤਿਗੁਰ ਭੇਟੇ ਸੋ ਸੁਖ ਪਾਏ, ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਏ। ਸੋ ਜਿਹਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਉਹ ਜੀਵ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਨਾਮ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵਸਾ ਕੇ ਸੁੱਖ ਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ। ਨਦਰ ਨਾਨਕ ਨਦਰ ਕਰੇ ਸੋ ਪਾਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰੇ, ਉਹ ਜੀਵ ਮੋਖ ਮੁਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਆਸ ਅੰਦੇਸੇ ਤੇ ਨਿਹ ਕੇਵਲ ਹਉਮੈ ਸ਼ਬਦ ਜਲਾਏ। ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੁਆਰਾ ਹੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਆਸਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਅੰਦੇਸਾ ਹੁੰਦਾ ਸੰਸੇ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰੇ ਤਾਂ ਨਿਹ ਕੇਵਲ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੁਆਰਾ ਹਉਮੈ ਨੂੰ ਸਾੜੇ ਤਾਂ ਆਸਾ ਤੇ ਸੰਸੇ ਤੋਂ ਨਿਹ ਕੇਵਲ ਹੁੰਦਾ, ਸ਼ੁੱਧ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਗੁਰਮਤ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਬਾਣੀ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਮਿਲਦਾ, ਇਹ ਕਮਾਉਣਾ ਆਪਾਂ ਨੇ। ਨਾਨਕ ਨਦਰ ਕਰੇ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਚੱਕਰਕਾ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨੂੰ, ਪੰਗਤੀਆਂ ਉਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਤਰਤੀਬ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਨਾਨਕ ਨਦਰ ਕਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਭੇਟੇ, ਫਿਰ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਗੁਰਾਂ ਤੋਂ। ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਏ, ਆਸ ਅੰਦੇਸੇ ਹਉਮੈ ਜਲਾਏ, ਨਿਹ ਕੇਵਲ ਸੋ ਪਾਏ ਸੋ ਸੁਖ ਪਾਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਕਥਨ ਕਰਦੇ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰੇ ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰਦੇਵ ਜੀ ਮਿਲਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ। ਭਾਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਅਧੂਰੇ ਗੁਰੂ ਤਾਂ ਬੇਭਾਗਿਆਂ ਨੂੰ ਬਥੇਰੇ ਮਿਲੇ ਪਏ ਨੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰੇ ਉਲਝੇ ਪਏ ਨੇ। ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ, ਫਿਰ ਉਪਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸਾਇਆ। ਨਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਨਾਲ ਹੰਗਤਾ ਆਸਾ ਅਤੇ ਸਭ ਸੰਸੇ ਸਾੜ ਦਿੱਤੇ, ਤਾਂ ਸ਼ੁੱਧ ਰੂਪ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਸੁੱਖ ਪਾਉਣਾ ਕੀਤੇ। ਪੌੜੀ ਭਗਤ ਤੇਰਾ ਮਨ ਭਾਵਦੇ, ਦਰ ਸੋਹਨ ਕੀਰਤ ਗਾਵਦੇ। ਇਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਭਗਤ ਜਨ ਆਪਦੇ ਮਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਦੀ ਵਡਿਆਈ ਨੂੰ ਗਾਉਂਦੇ, ਆਪਦੇ ਦਰ ਉੱਤੇ ਸ਼ੋਭਨੀਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ। ਕਿਹੜੇ ਭਗਤ ਹੁੰਦੇ ਜੀ? ਕਹਿੰਦੇ ਭਗਤ ਕਰਹਿ ਮਰ ਜੀਵੜੇ, ਗੁਰਮੁਖ ਭਗਤ ਸਦਾ ਹੋਏ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਧੁਰ ਭਗਤ ਖਜ਼ਾਨਾ ਬਖਸਿਆ, ਮੇਟ ਨਾ ਸਕਿਆ ਕੋਏ। ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ ਮਨ ਪਾਇਆ, ਏਕੋ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਲ ਰਹੇ, ਫਿਰ ਵਿਛੋੜਾ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਏ। ਨਾਨਕ ਕਰਮਾ ਬਾਹਰੇ, ਦਰ ਢੋ ਨਾ ਲਹਿਨੀ ਧਾਮਦੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਕਥਨ ਕਰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਜੀਵ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਕਰਮਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰੇ ਆ ਬਿਨਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਭਾਗਹੀਣ ਮਨੁੱਖ ਦੌੜਦੇ ਹੋਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਢੋ ਹੁੰਦੀ ਥਾਂ ਆਸਰਾ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ। ਇੱਕ ਮੂਲ ਨਾ ਬੁੱਝਣ ਆਪਣਾ, ਅਣਹੋਂ ਦਾ ਆਪ ਗਣਾਏਂਦੇ। ਇੱਕ ਮਨਮੁੱਖ ਬੰਦੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਆਸਰਾ ਰੂਪ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਬਣਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਆਸਰਾ ਹੈ। ਅਣਹੋਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹਨ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਗੁਣਵਾਨ ਜਣਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਣਹੋਂ ਦਾ ਆਪ ਗਣਾਏਂਦੇ, ਐਵੇਂ ਅਣਹੁੰਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੂਹਰੇ ਹੋ ਜਣਾਉਂਦੇ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ, ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਪੁੱਛੋ ਬਾਹਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲਾਂ ਜਾਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਤੈਨੂੰ ਜਾਗੀ ਸਾਹਿਬ ਕੰਠ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੰਠ। ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖਿਆ ਕਦੇ ਕੈਸਾ? ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਪਤਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅਤੇ ਸਿੱਖੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇੱਡੀਆਂ ਸੁਣਾਉਣਗੇ, ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਾਰਨਗੇ, ਡੀਂਗਾ ਮਾਰਨਗੇ। ਜੇ ਪੁੱਛੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਛਕਿਆ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਲਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਅਣਹੋਂ ਦਾ ਆਪ ਗਣਾਏ ਦੇ, ਐਵੇਂ ਕੋਈ ਗੁਣ ਨਹੀਂ, ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਣਾਈ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਢਾਡੀ ਕਾ ਨੀਚ ਜਾਤ, ਹੋਰ ਉੱਤਮ ਜਾਤ ਸਦਾਏ ਦੇ। ਮੈਂ ਢਾਡੀ ਵਾਰ ਦੇ ਕਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਨੀਚ ਜਾਤੀ ਵਾਲਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ। ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉੱਤਮ ਜਾਤੀ ਵਾਲੇ ਸਦਾਉਂਦੇ ਆ ਜੀ, ਐਸੀ ਨਿਮਰਤਾ ਧਾਰੇ ਪੁਰਸ਼ ਤਾਂ ਤਰਦਾ ਹੈ। ਤੋ ਕਬੀਰ ਸਭ ਤੇ ਹਮ ਬੁਰੇ, ਹਮ ਤਜ ਭਲੋ ਸਭ ਕੋਏ, ਜਿਨ ਐਸਾ ਕਰ ਬੂਝਿਆ ਮੀਤ ਹਮਾਰਾ ਸੋਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਮੰਦਾ ਜਾਣੇ ਆਪ ਕਹੋ, ਅਵਰ ਭਲਾ ਸੰਸਾਰ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੰਗਤਾ ਦੀ ਨਿਵਰਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਚੰਗੇ ਹੋਈਏ, ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਚੰਗੇ ਹਾਂ। ਤਿੰਨ ਮੰਗਾਂ ਜੇ ਤੁਜੈ ਧਿਆਏ ਦੇ। ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੋ ਆਪ ਨੂੰ ਧਿਆਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਤਿੰਨਾਂ ਪਾਸੋਂ ਤੇਰਾ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਨਾਮ, ਪਰ ਅਸਲ ਅਰਥ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸੰਗ ਮਿਲ ਜੇ, ਬਹੁਤ ਲਾਭ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ, ਕੂੜ ਰਾਜਾ ਕੂੜ ਪਰਜਾ, ਕੂੜ ਸਭ ਸੰਸਾਰ।
राय भोज की तलवंडी के मालक पातशाह राय बुलार ने बड़ी निम्रता सहित बेनती की महाराज में कि महाराज सच्चे पातशाह मेरे ते यही जी कृपा करो जिस नाल दुनिया के धंधे छड़ के संसार सागर तो पार हो जावां। यह गल सुन के महाराज ने विराग का उपदेश दिता उन्हें समझाया कि सारा कुछ है वैसे ही है दुनिया के अंदर। इतने तक नौ श्लोकों तो बाद दसवां श्लोक यह राय भोज की तलवंडी उचारिया महाराज ने कूड़ राजा कूड़ परजा कूड़ सब संसार। महाराज कहिंदे राजा भी भाई झूठा ही हुंदा परजा भी झूठी हुई है सारा संसार भी झूठा ही है यह सारा कुछ सुपना ही हुंदा वैसे सो सुपना ये सब जगत है या तेरा है ख्याल। कहिंदे सारा कुछ सुपना ही सुपना है यह कूड़ मंडप कूड़ माड़ी कूड़ बैसणहार। मंडप हुंदे ने चौड़े थान ये भी झूठे ही ने माड़ियाँ दो सासनियाँ चौ सासनियाँ अजकल दो मंजिली तीन मंजिली बिल्डिंग है दस मंजिलियाँ ये भी झूठे ही बना के छड़ी जानियाँ तो इन्हां च वसन वाले सारे जीव ही झूठे ही हुंदे आ। कूड़ सोयना कूड़ रूपा कूड़ पहनण हार। सोना झूठा ये दिखावा ही है एक बस सुख तो नहीं दिंदा उ पा के खुशी जी हो जाती माड़ी जी साढ़े को सोना है फिर की है लड़ाई तो इन्नी होंगी घर च। रूपा भी कहने चांदी भी झूठी हुई है सोने चांदी के बने हुए गहन के पहनने वाले भी झूठे ही ने पा के फिर फुले फिरते रहने पाठ नहीं करते तो साढ़े को गहने फिर की हो जूगा जे गहने एक दिन शरीर ने तो नाश होने फिर ला के किसी होर पा देने कहते। इस करके बंदे दे उत्ते यह चीज का पड़दा पिया रहा सारी जिंदगी कूड़ काया कूड़ कपड़ कूड़ रूप अपार। काया शरीर भी झूठा ही आ कपड़े भी झूठे ही आ बेअंत श्रेष्ठ रूप होना भी झूठा ही आ एक ना एक दिन तो रूप मिनसी जाता। कूड़ मिया कूड़ बीबी खप होए खार। अपने ही मुसलमाना बारे कहते मिया कहाना भी झूठा बीबी सो ये पाठ बीबी नहीं करना बीबी करना क्योंकि यह उर्दू का अखर आ गया बीबी सो बीबी हमारी घरवाली स्त्री बीबी कहाना भी झूठा ही है मिया पति कहते हैं मुसलमान औरत बीबी कहते हैं सो इन्हां विच खप के सारे जीव खुआर ही हुंदे नास ही हो रहे ने। कूड़ कूड़ा नेहो लगा विसरिया करतार। झूठिया पुरशां दा झूठे पदार्थां च प्रेम लग रहा इस करके उन्हां नूं नाम जपना तो भुल ही गया राय बुलार जी नूं उपदेश करदे ने दात प्यारी विसरिया दातारा। किस नाल कीचै दोस्ती सब जग चलण हार। ये सारा जगत ही चले जाण वाला फिर दोस्ती किहदे नाल करिए जी ना दोस्ती करते उ चलिया जाता है किन्ने गए अज तक अपने दोस्त मित्र कोई किसी नाल भी करो शरीर करके एक दोस्ती जिहड़ी आ वह फिर चलिया जाता फिर रोंदा। महाराज कहने गुरु ग्रंथ साहब नाल दोस्ती कर लो ये नहीं जाते कितने इन्हें इत्थे ही रहना इत्थे ही रहना इत्थे ही रहना और दुनिया सारी नाश हो तां भी महाराज ने रहना ही रहना। इस करके सतगुरु कहने होर जिन्नियां दोस्तियां किसी भी चीज़ नाल संग करते हैं टुटना भजना नाश होना वह कर्म ही होंदा। कूड़ मिठा कूड़ माख्यो कूड़ डोबे पूर। ये जीव नूं झूठ मिठा लगता कहा जा माख्यो शहद वर्गा बाला ही मिठा लगता है। कूड़ जिहड़ा ना झूठा है तो मिठे तेलिए वांगू है मोहरे वत मारन वाला जीव नूं माख्यो शहद वांगू मिठा। ये झूठ ने पूरा दे पूर डोबते बहुत लोग मार दिते अपने मन का किया सोचा कुछ नहीं हुंदा हुंदा वो जो कुछ परमात्मा मंजूर होंदा जिस तरह कोई भी झूठ बोल दिंदा है वो झूठा ही रहिंदा क्यों एक झूठ फिर सौ झूठ फिर उन्हें सिद्ध करने लई होर झूठ। महाराज कहिंदे झूठ ही झूठ बोलदा झूठे कीड़े झूठ प्रीत। सो इस करके महाराज सच्चे पातशाह कहिंदे ने झूठ बोलन उपर होर इस प्रकार फरमाउंदे ने नानक वखाण बेनती तुद बाज कूड़ो कूड़। महाराज फरमाउंदे हे परमेश्वर अगे बेनती करदे तुसीं भी करो ये अकाल पुरख आप जी तो बिना सारा कुछ झूठ ही झूठ है दृष्टमान है सगल मथेना आ जिन्ना कुछ अखां नाल दिखदा ना ये सारा नाश होना है। नाश की नहीं होना जिहड़ा अखां नाल नहीं दिखदा उहने नहीं नाश होना वह निर्गुण परमेश्वर है। जिहड़ा भी अखां नाल दिखदा इहने नाश तां होना ही चाहे वह कुछ भी देख लो अखां नाल है तो सुआह दा ही ढेर जिहा पहाड़ भावें किड्डा मिट्टी दा ही ढेर है समुंदर चाहे किन्ना ही वड्डा तारे भी आकाश दे मिट्टी हुई है की होर शरीर भी मिट्टी हुई है मकान भी मिट्टी हुई है
लकड़ भी तां भी मिट्टी हुई आ, लोहा भी हौली हौली मिट्टी चो निकलिया, सोना भी मिट्टी हुई आ, जरा पक गई बाली वधिया मिट्टी बन गई, हीरा भी मिट्टी ही हुंदा बनदा सब कुछ मारा कह मिट्टी तो ही है, पर यह करते कुछ नहीं, भला नहीं कर सकते साडा ये। इस करके सतगुरु कहते ने बेनती करो। सो राय बलार ने बेनती की थी, महाराज फिर उस सच्चे नू किवें जाने। महला पहला, पहले पातशाह फरमाउंदे सच तां पर जानी है जां हृदय सच्चा होए। ये राय बलार सच नू तां पर हुंदा भरी प्रकार जान सकदा जां हिरदे दे विच सच्चा नाम होए। जे हिरदे सच्चे की पहचान नहीं तो उपरों उपरों लोग दिखावे लई कहिंदा रहे, इहदा कहना निष्फल है। सो जिवें भाई गुरदास जी ने 437वें कवित च फरमाया ना कि खांड खांड कह जेबा ना स्वाद मीठो आवै, अगन अगन कह सीत ना विनाश है, बैद बैद कह रोग मिटत ना काहू को, दर्ब दर्ब कह कहो दर्ब है ना बिलास है, चंदन चंदन कहत प्रगटा ना सुबास बास, चंद चंद कह उजियारो ना प्रगास है, तैसे ज्ञान गोष्ठ कहत ना रह पावै, करनी प्रधान भान उदत आकाश है, गली तृप्त न होवई खंड खंड कर साओ न भोवै, मक्खन खाए ना नीर बिलोवै। गल्लां दे नाल जे हुण खंड खंड कहे मूँह मिठा नहीं हुंदा, रोटी रोटी कहां ढिड नहीं भरदा है। इस करके महाराज सच्चे पातशाह फरमाउंदे काफी भाई गुरदास जी ने वार अंदर लिखिया भी है, जैसे खांड नाम लेत होवत ना मीठो मुख, मीठो मुख होत पुन खान हूं के खान से, खंड दे खान नाल मूँह मिठा हुंदा। जैसे नीम नाम लेत होवत ना कौड़ो मुख, कौड़ो मुख होत पुन नीम के चबाण से, निम खावांगे तो मूँह कौड़ा हो, निम निम कह के मूँह कौड़ा नहीं हुंदा। जैसे पानी नाम लेत जावत ना प्यास ताहे, जावत है प्यास पुन पानी के पिलान से, तैसो राम नाम लेत होत ना आराम कछ, प्रेम जी आराम होत राम की पहचान से। एक प्रेम जी कवि ने जिन्होंने लिखिया बचन, कूड़ की मल उतर है, नाम जपण करके झूठ दी मैल मन तो उतरती है, तन करे हच्छा धोए, अते परमेश्वर दा नाम ही झूठ बोलन वाले सुभाव नू हटा के शरीर नू तन अंतस्करण नू धो के शुद्ध कर दिंदा है। भरिया मत पापा का संग ओह धोपै नावा का रंग, सच तां पर जानी है जां सच धरे प्यार। सच्चा वाहिगुरु पर हुंदा भली प्रकार तां ही जाणिया जांदा जां सच्चे नाम विच प्रेम धारे, नाओ सुन मन रहसी है तां पाए मोख द्वार। सब तो पहला गुरां कोल नाम सुने फिर अपने दिल च मनन करे, फिर रहसी हन अभ्यासन करे तां फिर मुक्ति दा द्वारा जो ब्रह्म ज्ञान है उहनूं प्राप्त करदा। रहसिया नहीं करना पाठ, रहसिया है, रहस्य ना नाम दे सहत भी हुंदा, रहस हुंदा किसे गल दा भेद। सच तां पर जाणिया जां जुगत जाण जीओ, सच्चा परमात्मा नूं जिहड़ा पर हुंदा भली प्रकार तां ही जाण सकदा जां इह जीव परमेश्वर च जुड़न दी जुगती नूं पहलां जाणे, परमेश्वर विच जुड़ना जाणे पहलां। किवें जी, धरत काया साधक है विच देह करता बीओ, काया हुंदी बुद्धि, बुद्धि रूपी धरती नूं साध के ना शुद्ध करके फिर विच करते परमेश्वर दा नाम रूप विच बीज बीजे पहलां, पहलां शुद्धि करो बुद्धि दी फिर विच बीज बीजो नाम दा। सच तां पर जानी है जां सिख सच्ची ले, सच्चा अकाल पुरख नूं तां हर इसे प्रकार कहिंदे पर हुंदा भली प्रकार, सच्चे अकाल पुरख नूं तां ही कहिंदे भली प्रकार जाण सकदे जां गुरां दी सच्ची सिक्ख्या नूं पहलां बह के लाओ, पहलां गुरु साहिब दी कथा सुणो, कथा च सारी डायरेक्शन है, इहदे नाल फिर आपां अपने जीवन नूं तोरना वी की किहा उवें ही चलना, जिवें जिवें चलांगे कहे अनुसार उहदे विच सफलता है। दया जाणे जीव की किश पुन दान करे, सारिआं जीवां उपर दया करनी जाणे, जीवां उत्ते दया करनी जात जाणे ते लोड़वंदां नूं कुछ पुन दान करे, फिर उहदे नाल किरपा हुंदी है। ते जे जीआं दे उत्ते दया ही नहीं करनी, जीआं नूं मारियो जाणा महाराज सच्चे पातशाह कहिंदे ने, फिर जिहड़ा जीव है ना इहदे दया करन दे नाल फिर इहदे उत्ते किरपा हुंदी है। ਤਾਂ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਇਆ ਕਾ ਪਤੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ। ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੱਚ ਤਾਂ ਪਰ ਜਾਣੀਐ ਜਾਂ ਆਤਮ ਤੀਰਥ ਕਰੇ ਨਿਵਾਸ, ਸੱਚ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੀ ਭਲੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਜਾਣ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਆਤਮਾ ਰੂਪੀ ਤੀਰਥ ਪਰ ਨਿਵਾਸ ਕਰੇ।
मेरा बाहर तीर्थां ते निवास करके ना भटकदा रहे, अंदरले तीर्थ उत्ते भी नहाओ। सुनिया मनिया मन कीता भाओ अंतरगत तीर्थ मल नहाओ। बारों बारों पिंडा भावें किते मर्जी धो लो, जो अंदर नहीं धोता कहिंदे फिर तो वह जी वह जी रहा। तू लौकी 68 तीर्थ नहाई, कौरा पंत आऊ ना जाई। संत महात्मा चले सी 68 तीर्थां ते, कबीर जी नूं कहिंदे चलो तुसीं भी चलो। कबीर जी कहिंदे मैं तां इत्थे संगत सामने ही आ गया, बहुत रहिंदा, तुहानूं 2-3 साल लग जाणे आ। इस करके फिर कहिण लगे चलो आह मेरी लौकी हुंदी कौड़ तुंबा जिहा हुंदा, बड़ा कौड़ा हुंदा उह देता। कहिंदे इहनूं नवाई जाइओ हरेक थां ते मेरी थां। चलो जी कहिंदे इही लै जांदे। 68 तीर्थां ते नवा के लियाए, संतां नूं रोटी तैयार कीती। कहिंदे लोई आ कौड़ तुंबी जिहड़ी आ ना लौकी, इहदी चटनी बना, सारे महापुरखां नूं खवाई। 68 तीर्थां ते नहा के आई है, चटनी बना के जद अद्धी रोटी खा ली फेर दित्ती। जिहड़ा बुरकी लावे इन्ना कौड़ा उह थू थू करन लग पए, कहिंदे इह की देता। कहिंदे भाई उही लौकी है जिहड़ी 68 तीर्थां ते नहा के आई है। कहिंदे इह तां जी कौड़ी है। कहिंदे फिर जे इह मिठी नहीं होई तुसीं कित्थों हो गए, फिर इह तां कौड़ी दी कौड़ी मुड़ आई। कहिंदे ने अंदरला जिहड़ा तीर्थ है इहनूं मिठा तां कीता ही नहीं हैगा। फिर महाराज वह किवें करिए, सतगुरु नौ पुछ कै बह रह करे निवास। सतगुरां कोलों पुछ के अंतर मृति बिरती करके बैठ के अंदर निवास करे हिरदे च, बाहरले मन नूं भटकदे नूं अंदर लियाओ मोड़ के। सतसंग विच बैठ के विशियां तों रहत होवे तां ब्रह्म च निवास करदा जीव। सच सभना होए दारू पाप कढ़ै धोए, सारिया रोगों की निवृत्ति का दारू सच नाम जपना है। जे प्राप्त हो जाए तो पापा नूं धो के अंदरों बाहर कढ़ दिंदा है। अंदर बह के जपो नाम, अंदर आ जाओ हिरदे च। ये नहीं कि अखां बाहर देख रही हैं तो वाहिगुरू वाहिगुरू कर, ध्यान ही है नहीं। उस नानक वखाण है बेनती जिन सच पल्लै होए। महाराज कथन करदे उन्हां महात्मा अगे बेनती करे जिन्हां दे बुद्धि रूप पल्ले दे विच सच बसिया होया नाम, उन्हां कोल बेनती यही जी करनी चाहीदी है। पौड़ी फिर इस तरह बेनती करे परमात्मा अगे, दान महिंदा तली खाक जे मिले ता मस्तक लाई है। राय बुला राजा ने बेनती की, महाराज अपने पवित्र चरणों की धूड़ी दास नूं बख्शना करो। हे राजन तू परमेश्वर अगे बेनती करिया कर। हे अकाल पुरख तेरी कृपा नाल नाम रसियां दे चरणों की दीआं तलियां दी खाक जिहड़ी है ना धूड़ी दा दान जे महिंदा हुंदा मैनू मिल जाए तां मत्थे ते ला ले, दान महिंदा तो पा मैनू तलियां दी खाक मिल जाए। जे मिल जाए तो मैं मत्थे ला लां, क्योंकि चरण धूड़ी ऐसी मान पवित्र है जिन्हों सारे तीर्थ भी लो जिन्हें ने गंगा जमुना गोदावरी सरस्वती ते करह उद्दम धूर साधु की ताई किल विख मैल भरे परे हमरा विच हमरी मैल साधु की धूर गवाई। तीर्थ 68 मज्जन नाई, सतसंगत की धूर परी उड़ नेत्री सब दुरमत मैल गवाई। महाराज कहने नहीं यह धूड़ी बड़ी वड्डी चीज़ है भाई, धूड़ी प्राप्त होनी चाहिए है। जाहर नवी तपै भागीरथे आणी केदार तापियो मैं साई, कांसी कृष्ण चरावत गाऊ मिल हरजन शोभा पाई। जितने तीर्थ देवी थापे सब तितने लोचै धूर साधु की ताई, हर का संत मिलै गुर साधु लै तिसकी धूर मुख लाई। जितनी सृष्टि तुमरी मेरे स्वामी सब तितनी लोचै धूर साधु की ताई। नानक ललाट होवै जिस लिखिया तिस साधु धूर दे हर पार लंघाई। कहने तो मत्थे ते लिखिया हुंदा तां धूर मिलदी है, नहीं मिलदी नहीं है। सुरसरी सो सुरस्वती जमुना गोदावरी गया प्राग सेत कुरखेत मानसर है, कांसी कांसी द्वारावती माया मथुरा अयोध्या गोमती आवंतका केदार हिमतर है। नर्मदा विविध बन देव सफल कवलास नील मदरांचल सुमेर गिरवर है। तीर्थ अर्थ सत धर्म दया संतोख श्री गुरु चरण राज तुलना सगर है। राज हुंदी धूड़ी, गुणा की धूड़ी के बराबर कहिंदे होर कोई नहीं है। खाक रहश तूत वाए, सो खाक रहश तूती वाए चशम मस्त आबरू अफजाए हर शाहो गदाश। सो कहने उन्हां दे राह रस्ते दी धूड़ी मेरे चशम नेत्रां नूं तूती वाए हुंदा सुरमा। कहने सुरमा मस्त अस्त है जो धूड़ी हर एक शाहो पातशाह दी ते गदाश ते गरीबां दी आबरू इज्जत अफजाए हुंदी वधाउंदी है। इस करके कहने बस बुजुर्गी अंध फिदाए राहे शां, सुरमाए चशम है जे खा के राह शां। कहिंदे बहुत ही वडियाई वाले पातशाह भी उन्हां दे रस्ते उपरों
कुरबान होंगे ने उन्हों के रस्ते धूड़ी मेरे नेत्रा का सुरमा है। भाई नंद लाल जी फरमाते ने कदे उन्होंने गजलों भी पढ़ो, उन्हों का भी टीके मिल जाने किए हुए, बहुत अच्छी उन्होंने शिक्षा बख्शिश की हुई है। कूड़ा लालच छड़ी है होए एक मन अलख ते आई है, कहने होर झूठे पदार्थ लालच में छड़ दो, एक मन एकाग्र होकर अलख परमेश्वर ध्यावना करो। ये पदार्थ उन्हें ही बनाए ने, तो पदार्थों की जाए आप सीधा ही उन्होंने मिल लें, सारा कुछ वैसे ही अपने को आ जाना। हूँ आप पदार्थों कट्ठे करते सारी जिंदगी मर जाना, पर पदार्थ नहीं कट्ठे होने, फिर भी इच्छा रह जानी कोई, और गल तो पूरी नहीं हुई। तो कहने आप सिरे नूं ही फड़ लीए, सब तो वड्डे नूं ही फड़ लीए, सब कुछ ही हो जाना। फल ते वेहो पाई है जे वेही कार कमाई है, इहदे तत्ते लां वावे लां ते वेहो जे वेही, इहो संथ्या करनी है। ये जीव तिहो जिहा फल पाउंदा जे वेही जिस तरह की कार कमाउंदा है। जे हो वै पूर्व लिखिया तां धूड़ दिना दी पाई है, महाराज कहने परे भी पिछले कर्मां दा चंगा ही लेख हुंदा, ताइयो संतां दी धूड़ी मिलदी, चरना कमलां दी धूड़ी, गुरु घर दी धूड़ी मिलदी है। जे ना लिखिया होवे लेख कहने फिर निंदा करी जांदा, ला मिट्टी च की मिलना, फिर उल्ट चल पैंदा, लिखिया नहीं ना हुंदा। जिन्हां दे कर्मां लिखिया हुंदा उहनूं शरदा बन जांदी है। कहने क्यों महाराज ये क्यों हुंदी, मत थोड़ी सेव गवाई है। कहने ये जीव ना थोड़ी बुद्धि करके सेवा गवा लैंदा, असल विच इहदी मत हुंदी बेचारे दी थोड़ी। महाराज कहने अकली साहिब सेवी अकली पाई है मान, अकली पढ़क है बुझी अकली कीचै दान। तो गुरां दी सेवा करे तां ही ये जीव अपनी तुच्छ मती नूं गवा लैंदा। तां ते कहंदे राय बुलार तूं भी गुरां दी सेवा कर तेरा उधार होवेगा। सो इस प्रकार जिवें दीवान आनंद चंद सी दसवें पातशाह वेले, ओह सेवा तो बहुत सी, उहदी बड़ा सत्कार सी संगतां विच, महाराज वल्लों भी कोई महात्मा लैके आए सरूप लिख के हत्थी, कहने दसवें पातशाह दस्तखत करा दिओ। करार ने अज करार ने लैके रख लिया, कई चिर लंघ गया, वह राते रात लैके भाजी गया, उहने जाके महाराज नूं दस्सिया। महाराज सच्चे पातशाह कहने कोई नहीं, जिहड़ा वीड़ पड़ूगा अन्ना होजूगा, लैके ही भज गया। किड्डी वड्डी बख्शिश सी, किन्ना उत्थे प्यार बणिया सी, बस वह लालच च आ गया भी इस रूप मैं लैके भज जाना। महाराज कहने मत थोड़ी करके उन्हें अपनी सेवा गवा ही नहीं। सलोक महला पहला। जिस वेले गुरु नानक देव जी संसार नूं तार दे समेर पर्बत ते पहुंचे, फिर जाए चढ़िया समेर पर सिद्ध मंडली दृष्टि आई, तो सिद्धा ने बेनती की आप संसार च आए हो, दसो हुण मात लोक दे विच लोकां दा की वर्तारा वरत रहा। तां गुरु नानक देव जी फरमाउंदे ने सच काल कूड़ वरत्या कल काल खबेताल। महाराज कहे तुसीं तां इत्थे लोके पहाड़ां च बैठे हो, उत्थे दुनिया दा पता की हाल है, सच दा तां काल पै गया दुनिया च, संसारक जीवन दे हिरदे च सच तां उड़ी गया। ते कूड़ हुंदा झूठ बोलना ही जिथे किथे वरत्या, झूठ कूड़ फिरिया प्रधान वे ला लो, सारी दुनिया बस हुण झूठ ते ही लगी हुई है। कलयुग दी जिहड़ी किरिया दा काल हुंदी पापां वाली, इस करके जीव बेताल बन गए, भूत ने जिउंदे भूत ने नहीं, सरूप तो बे तो भाव रहित हो गए ने, सरूप ताल तो सरूप दे ज्ञान तो रहित हो गए लोग उत्थे हुण। इस करके भाई गुरदास जी ने भी कहा ना, फिर पुछण सिद्ध नानका मात लोक विच क्या वरतारा, सब सिद्धे बुझिया कल तार नानक अवतारा, बाबे आख्या नाथ जी सच चंद्रमा कूड़ अंधारा, कूड़ा मावस वरत्या हों भालन चढ़िया संसारा, पाप ग्रासी पृथ्वी धौल खड़ा धर हेठ पुकारा, कल काती राजे का साई धर्म पंख कर उडरिया, कूड़ा मावस सच चंद्रमा दीसै नाही कह चढ़िया, हों भाल विकुनी होई अंधेरा राह न कोई, कल आई कुत्ते मुही खाज हुआ होया मुरदार गुसाई, राजे पाप कमाम दे उल्टी वाड़ खेत को खाई। ये दुनिया का हाल है उत्थे, बीओ बीज पत लै गए। कहने सिद्धो जिहड़े पुरश बीओ सी ना दूजे बीजा दे बीजन वाले, वह तो पत आवर उन्हों लै गए। दूजे बीजा वाले किहड़े जी, कहने सतयुग विच जिहड़े सच बोलन वाले सी, त्रेते विच जग करन वाले सी, ते द्वापर विच ताप आदिक करन वाले जिहड़े लोग सी, ताप पूजा बीजा दे बीजन वाले, वह तो सारे इज्जत पत लै गए। सतयुग सत तेता जगी द्वापर पूजा चार, तीनों जग तीनों दिड़े कल केवल नाम आधार। फिर सिद्धा ने बेनती की, महाराज वो बीज नूं हुण बीज सकदे कि नहीं, अब क्यों उगवै दाल, वो बीज हुण किवें उगथे उदे हो सकदे प्रगट हो सकदे। कहिंदे क्योंकि दाल जो होगी,
दाल ने तो नहीं उगना है। सर महाराज दाल किवें होगी बीज दी? कहते जो पूरी पूरी समग्री ना रही, पूरे पूरे कराने वाले रिखी पुरश ना रहे, पूरी विधि ना रही, वो करके वह कहने स्पष्ट फिर कर देने इसे बचन नू। जे एक होए ता उगवै रुत्ती हू रुत होए, जे एक दाना भी साबत होवे कराने वाले पूरे रिखी मिल जाण तो बीज उदे हो सकता है। न कराने वाले तो नहीं पूरे हुण, पाठ जी पाठी चंगे दे पाठी जी जीवन वाले होण जी, पाठी शुद्ध होण जी, ते आपदे घरे फ्रिज च मीट आंडा शराब भरिया हुंदा। महाराज कहने ये कलयुग दे लोग उदा दूजे नू शुद्ध मंगदे आ, आप शुद्ध नहीं होना। फिर रुत्तां च श्रेष्ठ रुत्त सतयुग त्रेते द्वापर वाली होए, ताई बीज उहदे होण, चारे पासे लोग सच्चे सुच्चे होण। हुण रुत्तां विच्चों श्रेष्ठ रुत्त भी नहीं, क्योंकि कलयुग आ गया, इसलिए उदे नहीं हुंदा। जिवें सिंघ ने उत्थे आनंदपुर साहब शहीदगंज पैंदा स्थान जिथे कई हजार सिंघां दा संस्कार होया होया, तां उह किले दे सामने आया, उत्थे सिंघ सीगा हैड ग्रंथी नेंग सिंघां दे विच, उहनां ने कोई चंडी दी वार दे पाठ आरंभ करने सी। तो एक जिमीदार घ्यो बना हों, तो कहते भी घ्यो शुद्ध? हाँ जी, कहते बिल्कुल मैं खरा बना घरे, तुम दुकान तो लियो। पैसे मैं ज्यादा लो, उन्होंने 150 रुपये किलो दिता घ्यो, तो 150 रुपये किलो महापुरखा ने पाठ शुरू कर लिया। जिमीदार चौथे पंजे दिन आके रोन लगा, कहना की होया? कहना मेरिया मझा मर गई। वह समझ गए, कहते गल सुन कुछ गड़बड़ की सी। कहते जी गलती हो गई, मैं फार्मी घ्यो पाता सी रात में बिच दुध च, दुध जमाने वेले फार्मी घ्यो बच्चे पाते, सवेरे या रिड़क के बच्चे मिक्स हो जाता। कहने हुण लै ला स्वाद। यह करके दुनिया के जिहड़ी चीज़ आ कोई असली ही नहीं मिलती, बंदा ही नहीं असली मिलता, श्रद्धालु ही नहीं असली मिलता, हेरा फेरी भी करी जाए। जिवें बाबा हरनाम सिंह ने कहा सी रामपुर खेड़े वाले ने, कहने पेट दर्द हट जू, कहने कोई नहीं आप पाठ सहज करा लियो। कहने उन्ने दिन भाई मीट आंडा शराब ना वरत्यो घर च, जब पाठ हुंदा होया नाले पाठी सिंह शुद्धी वाले लियायो। कहने किन्ने चिर बाद फिर आए, बाबा दर्द तो हटिया नहीं? कहते मैं महाराज ने पूछा दसवें पातशाह, महाराज दर्द नहीं हटिया। महाराज कहने ये होटल से जाके मीट खाया उन्हें, पाठी भी होटल से खाया उन्हें, कहते कहते फिर दर्द कितों हटना इन्हों का? यह करके महाराज कहने जी एक होए तो उगवै रुत्ती हू रुत्त होए, ना बंदे सच्चे सुचे गुरु ग्रंथ साहब नूं दोष दे जाने। पाठ करिया सी जी, कोई बनिया तो है नहीं, वो पाठ करिया सी, पाठ तो सुचा ही आ, पर आपां नहीं सुचे, आपां गलत बंदे हैं। सो सिद्धा ने बेनती की थी, जीव का आधार किस तरह होवे? महाराज दृष्टांत दिंदे ने, नानक पाहै बाहरा कोरा रंग ना सोए। सिद्धो जिवें पाहै हुंदे लाग तों बाहरा, लाग तों बिना कोरे वस्त्र नूं सोभ नहीं, एक पक्का रंग नहीं चढ़दा। कोरे वस्त्र नूं पहलां धो के फिर रंग चढ़ाउंदे आ। इवें मन रूपी कोरे वस्त्र नूं भगती रूपी रंग नहीं चढ़दा। कोरा रंग कदे ना चढ़ा जे लोचा सब कोई, कोरे लट्ठे नूं कदे रंग नहीं चढ़दा, पहले साबण नाल धोना पैंदा, उहदी पाण जी लाउणी पैंदी है। फिर बेनती की, फिर किस तरह रंग चढ़े जी? भै विच खुंभ चढ़ाई है सरम पाहो तन होए। कहे दिल विच परमेशर दा खौफ धारना, यही खुंभ उत्ते मन रूपी कपड़े नूं चाढ़े, अते खोटियां कम्मां वल्लों शर्म होणी इह मन रूपी कपड़े नूं पा लगावे। कपड़े नूं श्रेष्ठ पक्का रंग चढ़ाउण लई फटकड़ी आदिक दी दित्ती पाण नूं पा कहिंदे ने। नानक भगती जे रपै कूड़ै सोए न कोए। महाराज कथन करदे सतसंग रूपी जिहड़ी मट्टी विच नाम जल पा के भगती रूप रंग विच मन रूपी कपड़े नूं गुरु रूपी ललारी रपै हुंदा रंगणा करन, तां इहनूं कूड़ै भाव झूठ दी कंसोह कोई नहीं फिर लगदी। महला पहला। कलयुग दे लक्षण होर सुनाओ महाराज, दुनिया च की हाल है? लब पाप दोए राजा महता कूड़ होआ सिकदार। जिते लब पाप दोए, जिते यह दोए इकट्ठा आउंदा हरेक जगह, दिवस रात दोए, इउं दोए ते विश्राम आउणा। पदार्थां दा जिहड़ा लब करना है, लोभ करना, यह राजा बन गया दुनिया च, बस खाण दा ही लब है, आओ मैनूं मिल जे, आओ मिल जे। दूसरा जो पाप है महता तो पाप पटवारी है, वजीर है, कूड़ हुंदा झूठ बोलना, यह थानेदार बनिया होया। कलयुग च केवल झूठ ही प्रधान है। कल को कूरक है अगवानी, कूर विकारन की राजधानी, कूड़ फिर प्रधान मिला लो। काम नेव सद पुछी है बह बह करे विचार। काम रूपी जिहड़ा चोबदार है वजीर है, कोई गल पुछनी होवे तां इन्हां नूं सद के बुला के पुछी जांदी है। जिहड़ा बंदा दुनिया च काम ही है, लोग उह तों सलाह लैंदे, कहिंदे बंदा बड़ा सियाणा। ये सारे लोभी पापी कूड़े कामी बैठ बैठ के विचार करते ने, कहते कलयुग लोभिया कामिया झूठ चोर चक्के चौधरी होणगे कलयुग दे विच।
क्यों वो कहणगे असीं गुरमत की गल दसदे आ। जिहड़े अमृतधारी होणगे वो नाम जपण वाले कहणगे ये तां विचारे भोले इन्हां नूं नहीं पता, तुसीं तां गुरमुख हो जी थोनू नहीं किसे गल का पता, सानूं बहुत सियाणप है। क्यों लोग होणगे कलयुग दे विच 469 अंग ते फरमाउंदे ने, अंधी रईयत ज्ञान विहूणी भाहे भरे मुरदार। स्वरूप ज्ञान तो बिना होण करके सारी परजय अन्नी हो रही है। तृष्णा की भाहे हुंदी अग नाल भरे हुए जीव झूठ बोलन रूप मुरदार नूं खा रहे ने, कूड़ बोल मुरदार खा रहे। कलयुग दे लक्षण होर सुणो, ज्ञानी नचहि वाजे वाहहि रूप करहि सिंगार। ज्ञानवान कौन कहदे, उन्हां दे सांग बना के लोग ज्ञानवानां दे नचदे ने, चेले वाजां नूं वाहवा बजाउंदे ने, कई तरह के सुंदर रूप बना के शिंगारां नूं करदे ने। कलयुग दे ज्ञानी पुरश नचदे ने ते वाजां नूं बजाउंदे ने। ऊचे कूक है वादा गाव है जोधा का विचार। फिर कहिंदे ऊचा कूक है बोलदे ने वादा, झगड़िआं नूं गाउंदे ने, सूरमिआं दा विचार करदे ने कि फलाना फलाना सूरमा चंगा। मूर्ख पंडित हिकमत हुज्जत संजय करहि प्यार। कलयुग विच जिहड़े महामूर्ख होणगे उन्हां दा नाम लोग कहणगे बड़ा पंडित आदमी सियाणा है, ते हुज्जतां करन वालिआं दा नाम कहिंदे हिकमत वैद होवेगा। तो यह चतर होवेगा, तो पदार्थां दे एकत्र करने च प्रेम धारनगे, विशियां दे भोगण वास्ते औरत नाल प्रेम करनगे। धर्मी धर्म करहि गा वाहहि मंगहि मोख द्वार। धर्मी पुरश धर्म नूं धार के उहदा फल दवा लैणगे, सकाम कर्मा दे करन करके, सहत कामना दे कोई धर्मी काम करना ऐसा फल आ मिल जाए, आ मिल जाए, निष्काम होके नहीं करनगे कर्म। जिस तरह के चार पांच साधुओं नूं घर लिया के बड़े सत्कार नाल रोटी खवा के फिर वह रोटी का मुल मंग लैंदे ने द्वार दे उत्ते, मंगा मोख द्वार। कहिंदे गृहस्थी लोग संतां नूं आखदे साडी इस तरह अरदास करो, पुत्र राजी हो जाए, फलाना काम बन जाए, कहिंदे कीता धर्म उत्थे ही खराब कर लैंदे ने। निष्काम कर्म किए बगैर ही मोख का द्वारा ज्ञान मंगणगे, उन्हां नूं ज्ञान की प्राप्ति किवें होवेगी। धर्मी पुरश धर्म नूं करके गवा लैणगे, क्योंकि घर के दरवाजे उपर ही मोख नूं मंग लैणगे। जती सदाव है जुगत ना जाण है छड बह है घर बार। कई इहो जिहे होणगे जो अपने आप नूं जती सदाउणगे पर जत दी जुगती नूं जाणनगे, अते लोक दिखावे लई घर बार नूं छड के बाहर बणा विच जा बैठणगे। सब को पूरा आपे होवै घट ना कोई आखै। सब कोई अपने आप नूं पूरा होके बैठेगा, अपने आप नूं कोई नहीं कहेगा कि मैं घट हां, घाट ना कि नहीं कहाया, सब कहते हैं पाया। तो घर घर होए बह है रामा तिन ते सरह ना को कामा। सिद्धा ने बेनती की वड्डा कौन होवेगा, पत परवाणा पिछै पाई है ता नानक तोलिया जापै। गुरु नानक देव जी कथन करते, बुद्धि रूपी तकड़ी विच विचार रूपी परवाणा हुंदा वट्टा पा के, जीव दी पत आपर उन्हें पिछे पा के तोलीए तो फिर तोलिया जापै हुंदा जाणिया जांदा। जे तो महात्मा की पत आबरू नाल उहदी पत आबरू पूरी हो गई तो निश्चय करो कि ठीक महात्मा ही है, ते जे पत आबरू पूरी ना हुई तो उन्हें घट ही जाने। महला पहला, वधी सुवजग नानका सच्चा वेखै सोए। ये पाठ सुवजग नहीं करना, सुवजग करना। वधी सुवजग नानका, जो अकाल पुरख ने वधी तो भाव ठटी है, सुवजग प्रगट सोए, उन्होंने सच्चा वाहगुरू आप ही जेड़ा ना बनी हुई सारी दुनिया के उत्ते वेख रहा है। सबनी छाला मारिया करता करे सो होए। सारिया जीवों ने कर्मा रूपी छाला मारिया, किसी ने चंगे कर्मा ने, किसी ने मंद कर्मा के कारने रूप छाला मारिया, अगों जो करता वाहगुरू करता उ गल होंगी है। अगै जात ना जोर है अगै जियो नवे। परलोक विच अगे भैन भाई कहने जाति का जोर नहीं, ना जाति ने जाना ना उत्थे बल ने जाना। सो इस करके अगे परलोक विच नवे जीव जिहड़े जमदूत अगों नवे ही बंदे मिलने आपां नूं। परलोक विच दुष्ट पुरखां नूं जी शब्द नहीं होवेगा, उत्थे आओ जी नहीं कहना, वे हुंदा निरादरी होवेगा। गुरमुख पुरशां नूं अगे परलोक विच जी शब्द होवेगा, निरादर उन्हां दा हुंदा नहीं। जिन की लेख है पत पवै चंगे से ही के। जिन्हां पुरशां दी पत आपरू लेख च पई है से ही के हुंदा, वह कोई पुरश चंगे समझना करो। पौड़ी तुर कर्म जिन्हां कहो तुद पाया तां तिनी खसम ते आया। महाराज जिन्हां दे धुरों ही तुसीं चंगे कर्म पाए ना मस्तक ते, उन्हां ने वाहिगुरू वाहिगुरू ध्याया। इन्हां जनता कह बस किश नाहीं तुद वेखी जग तो पाया। तुसीं वेखी हुंदा भिन्न भिन्न तरां दा जीवां वाला संसार पैदा कीता, इन्हां जीवां दे बस हुंदा अख्तियार कुछ भी नहीं है। एक ना नो तू मेल लह एक आप हो तुद खुआया। एक ना नो तुसीं अपने नाल मेल लैंदे हो गुरमुखां नूं,
ते मनमुखा नूं अपने वल्लों भुला के खुआर करके परे नूं मोड़ दिंदे आ, इधर नूं आ ही नहीं सकदे उह। गुर किरपा ते जाणिया जिथे तुद आप बुझाया, गुरां दी किरपा दृष्टि द्वारे आपे जाने जांदे हो, जिथे जिन्हां गुरां नूं तुसीं अपना आप दस्सिया होया। जिस वडभागी मनुख दे हिरदे विच तैने अपना आप समझा दिता है, तिथे गुरां दी किरपा नाल ही उन्हें तैनूं जाणिया। सहजे ही सच समाया, वो सहजे सुते सिद्धि तेरे सच स्वरूप विच समाया, अभेद हो गया, उन्हां उत्ते आप जी ने किरपा कर दिती है। इस प्रकार महाराज ने 11 श्लोकां तक पावन बख्शिश कीती है। दोपहर दे समय सरवण करांगे 1 तो 2 विच सतगुरु महाराज बख्शिश करनगे। जिस प्रकार वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे वाहे गुरु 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 वाहे